सो गाइस कि आप भी गेमिंग पीसी बनाना चाह रहे हैं जो कि आपको 1440p और 4K पर इजीली गेमिंग करवा दे और आपका बजट 1 लाख रुपीज तक नहीं हो रहा है, उससे थोड़ा कम हो रहा है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 90,000 रुपीज के बजट में गेमिंग पीसी के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। फिर एक देरी की चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं। आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आप किसी भी एक स्पेसिफिक कंपोनेंट की ओर ना जाके एक ऐसे कंपोनेंट चूज करें जो एक दूसरे कंपोनेंट के साथ आसानी से फ्लेक्सिबल रहे और आपको बेस्ट परफॉर्म दे सके। चलिए बात करते हैं अपने बिल्ड के पहले कंपोनेंट के बारे में जो कि हमारा प्रोसेसर। जो इस बिल्ड में हम सीपीयू यूज कर रहे हैं वो है Ryzen 5 3600 Ryzen 5 3600। इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है 17,050 रुपीज और इसको बाय करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से इसको खरीद सकते हैं। इसमें आपको 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स देखने को मिलते हैं। इसकी बूस्ट क्लॉक 4.2 गीगाहर्ट्ज और इसको आप ओवरक्लॉकिंग भी कर सकते हैं। ये प्रोसेसर इंटेल के i5 9 जेन से भी अच्छा प्रोसेसर है। इसकी परफॉर्मेंस अगर इंटेल के i5 9 जेन से हम कंपेयर करें तो, और ये इंटेल के i5 9 जेन प्रोसेसर से 3,000 रुपए सस्ता भी है। Ryzen 5 3600 is currently the best budget and mainstream pick for gaming and heavy works। अब बात करते हैं अपने सेकंड कंपोनेंट के बारे में जो कि है मदरबोर्ड। इस बिल्ड में मदरबोर्ड यूज करेंगे गीगाबाइट B450 ORS मदरबोर्ड। इसकी प्राइस है 7,900 रुपीज। इसको बाय करने के लिए मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। ये मदरबोर्ड AM4 चिपसेट को सपोर्ट करता है और हमारा प्रोसेसर भी इसी चिपसेट वाला है। दोनों कंपोनेंट दूसरे के साथ फ्लेक्सिबल है, इसलिए हमने ये वाला मदरबोर्ड चूज किया है। इस मदरबोर्ड में आपको 4 रैम स्लॉट देखने को मिलते हैं जिसमें आप 64 जीबी तक रैम लगा सकते हैं। इट आल्सो अलाउज ओवरक्लॉकिंग और ये 6.6 3.1 यूएसबी पोर्ट के साथ आता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ये मुझे काफी मोटिवेट करता है और वीडियो बनाने में। तो ये बात हो गई हमारे मदरबोर्ड की। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट के जो कि ग्राफिक कार्ड्स। अपने बिल्ड में महंगा वाला ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं क्योंकि इस बिल्ड में हमारा मेन मोटिव 4K 1440p गेमिंग है। जो ग्राफिक कार्ड हम यूज करने वाले हैं वो एनवीडिया GeForce RTX 2070 सुपर। इसकी प्राइस है 42,500 रुपीज। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, इसकी प्राइस है 42,500 रुपीज यानी 42,500 रुपए। इसको बाय करने की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इसको खरीद सकते हैं। इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो उसमें आपको 2560 कोर्स देखने को मिलते हैं, 18 GB PS की मेमोरी क्लॉक देखने को मिलती है और इसमें आपको 8 GB की ग्राफिक मेमोरी मिलती है जो आपको इजिली 4K गेमिंग करवा देगा, जो कि इनफ एंड मोर है आपके गेम्स को 4K में रन करने के लिए। दोस्तों ये बात हुई हमारे ग्राफिक कार्ड। चलिए बात करते हैं पावर सप्लाई के बारे में। हमारा ये जो बिल्ड है इसमें हम हाई एंड कंपोनेंट को यूज कर रहे हैं। इनको रन करने के लिए हमको पावर भी अच्छी चाहिए होगी, इसलिए हम इसमें यूज कर रहे हैं गीगाबाइट GP B700H7 वॉट की पावर सप्लाई जो हमारे कंपोनेंट को इजिली सफिशिएंट पावर प्रोवाइड कर देगा। इसकी प्राइस है 5,800 रुपए यानी 5,800 रुपीज। इसको खरीदने के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये पावर सप्लाई हमने इसलिए यूज करी क्योंकि ये हमारा जो कंपोनेंट है हाई एंड कंपोनेंट है, तो इनको पावर सफिशिएंट चाहिए होगी, इसलिए हमने थोड़ा ज्यादा वॉट की 700 वॉट की पावर सप्लाई चूज करी है अपने बिल्ड के लिए। चलिए बात करते हैं इसमें यूज होने वाले रैम के बारे में। इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं कॉर्सर वेंजिनेंस की 16 GB डुअल चैनल रैम 3000 मेगाहर्ट्ज की। मतलब हम इसमें यूज करने वाले 8 GB रैम की 2 स्टिक जो आपको अच्छा परफॉर्मेंस देंगे। इनकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 7,100 रुपीज की इजिली मिल जाएंगे और रैम पेयर बेस्ट है Ryzen 5 3600 के साथ पेयर करने के लिए। आपको जब आप इसको Ryzen 5 3600 प्रोसेसर के साथ पेयर करेंगे तो ये आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देगा आपकी गेमिंग के लिए और आपकी जो हैवी वर्क्स है उनके लिए भी। चलिए बात कर लेते हैं स्टोरेज सेक्शन की। इस बिल्ड में हम दोनों SSD और HDD यूज कर रहे हैं। SSD मतलब सॉलिड स्टेट ड्राइव और HDD मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव। पहले बात करते हैं SSD की। इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं ये डेटा की अल्टीमेट 240 GB की SSD। इसकी प्राइस है 2,400 रुपीज। चलिए बात करते हैं हार्ड डिस्क के बारे में। इसमें हम यूज कर रहे हैं CKT 1TB बैराक्यूडा 7200 RPM की हार्ड डिस्क ड्राइव। इसकी प्राइस है 3,000 रुपए। ये इसको भी खरीदने के लिए मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके इसको दोनों प्रोडक्ट को आप वहां से खरीद सकते हैं। गाइस हमारे सारे कंप्लीट ओवर हो चुके हैं, अब सिर्फ बचा है वो है हमारा केस। तो इस बिल्ड में हम यूज करने वाले डीपकूल ड्यूकेस WHV3 कैबिनेट जो कि गोल्ड किंग कैबिनेट है। इसकी प्राइस की बात करें तो 5,000 रुपीज का ये मार्केट है, ऑनलाइन में इजिली मिल जाएगा 5,000 रुपीज का। इसको खरीद सकते हैं। इसको भी खरीदने की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके इसको खरीद सकते हैं। ये मिड टावर साइड ग्लास पैनल वाले कैबिनेट है। इसमें आपको साइड में ग्लास पैनल मिलता है जो आपके पीसी के अंदर कंपोनेंट को बहुत ही अच्छा लुक देता है। हम इतना महंगा इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि हमारे कंपोनेंट भी इसी रेंज के हैं और आपके पीसी का लुक भी मैटर करता है बजट के हिसाब से। अगर आप इतना महंगा पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो आपके लिए लुक भी कुछ इंपॉर्टेंट करता है, इसलिए हमने ये वाला केस हम लोगों ने चूज किया है। ये थे हमारे सारे कंपोनेंट। तो वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस मैं आया प्रांजल, आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाना।